अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिशी और आप देख रहे हैं किचन विद मिशी यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल है। आज हम बना रहे हैं स्पाइसी चिकन मैक्रोनी। बच्चों बड़ों सबकी फेवरेट है, इनफैक्ट मेरी बहुत फेवरेट है। तो अपनी वीडियो जो है बिल्कुल स्किप नहीं करनी, एंड तक क्लास में देखना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो।